सबसे पहले जुनून सिखाता है, सबसे पहले जुनून सिखाता है दस्त जब तेज को बुलाता है, सबसे पहले जुनून सिखाता है दस्त जब तेज को बुलाता है, जलते बुझते चिराग देखूं तो मुझको एक शख्स याद आता है, जलते बुझते चिराग देखूं तो मुझको एक शख्स याद आता है, जिंदगी तेरा नामुकम्मलपन, जिंदगी तेरा नामुकम्मलपन कैसे सपने हसी दिखाता है, मैं मुसर्रत का ऐसा नगमा हूँ, मैं मुसर्रत का ऐसा नगमा हूँ जिसको हर शख्स गुनगुनाता है, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का, ये अहमदा भाई के लिए क्या कह रहे हैं, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का मुझको मुल्तान याद आता है, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का मुझको मुल्तान याद आता है, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का मुझको मुल्तान याद आता है, मुझसे पूछा है मेरी बेटी, मुझसे पूछा है मेरी बेटी ने किस तरह ख्वाब देखा जाता है, मुझसे पूछा है मेरी बेटी ने किस तरह ख्वाब देखा जाता है, वो शगुफ्ता मिजाज है ताहिर, वो शगुफ्ता मिजाज है ताहिर, मैं जो रूठूं तो आ मनाता है, बहुत शुक्रिया, वो शगुफ्ता मिजाज है ताहिर, मैं जो रूठूं तो आ मनाता है, एक गजल के चंद अशआर साहिब सदर, मुझसे पूछा है मेरी बेटी ने, मुझसे पूछा है मेरी बेटी ने किस तरह ख्वाब देखा जाता है, क्या कहने, मुझसे पूछा है मेरी बेटी ने किस तरह ख्वाब देखा जाता है, वो शगुफ्ता मिजाज है ताहिर, मैं जो रूठूं तो आ मनाता है, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का, जिक्र छिड़ता है जब भी जन्नत का मुझको मुल्तान याद आता है, बहुत शुक्रिया। एक गजल की चंदशा ताजा गजल है, कहानी को मुकम्मल कर दिया है, कहानी को मुकम्मल कर दिया है उसे नजरों से ओझल कर दिया है, कहानी को मुकम्मल कर दिया है उसे नजरों से ओझल कर दिया है, तुम्हारे शहर से मैं जा रहा हूँ, तुम्हारे शहर से मैं जा रहा हूँ, तुम्हारा मसला हल कर दिया है, तुम्हारे शहर से मैं जा रहा हूँ, तुम्हारा मसला हल कर दिया है, शुक्रिया। मैं सहरा था तुम्हारी याद ने अब, मैं सहरा था तुम्हारी याद ने अब मुझे सरसब्ज जंगल कर दिया है, हवा ने एक चरागे खूबरू को, ध्यान से देखना, हवा ने एक चरागे खूबरू को तमाशा करके पागल कर दिया है, हवा ने एक चरागे खूबरू को तमाशा करके पागल कर दिया है, खुद अपनी फिक्र से आरी हुआ हूँ, खुद अपनी फिक्र से आरी हुआ हूँ, मुझे यूं उसने बेकल कर दिया है, उसे कोमल कहा जाता है ताहिर, उसे कोमल कहा जाता है ताहिर, सुखन जिसने मुकम्मल कर दिया है, उसे कोमल कहा जाता है ताहिर, सुखन जिसने मुकम्मल कर दिया है, कहानी को मुकम्मल कर दिया है उसे नजरों से ओझल कर दिया है, बहुत शुक्रिया।